ये जो BLDC फैन है, ये टॉप कवर खोलने से 2 बियरिंग मिलता है। उसके अंदर एक मेटल वॉशर है, तो मेटल वॉशर हटा के अगर रबर वॉशर देंगे तो साउंड कम होगा, साउंड नहीं होगा, साउंड फिनिश हो जाएगा। मेटल वॉशर हटा कर रबर वॉशर देने से अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। वॉशरটা দেখাও। बोलो बस ठीक-ठाक चल रहा है अपना। नहीं हम नहीं आराम से बैठे ले। বন্ধ করো, চালু করো। টেরা বেঁকা বসে। बंद करो, पोस्ट करो, पोस्ट करो।